नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल अमित बॉस में आपका स्वागत है। मैं आज वीवो Y93 का अनबॉक्सिंग लाया हूं। तो दोस्तों, नए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों, लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। दोस्तों, ये मोबाइल पर्पल कलर का मैंने मंगवाया है। इसमें दोस्तों आपको एक बैक कवर मिल जाता है वाइट कलर का, और इसमें आपको मैनुअल डिटेल और जो मोबाइल का कागज़ रहता है बुक्स ये मिल जाता है, और इसमें सिम इजेक्टर टूल है। दोस्तों, चलिए इसको साइड में रखते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारा हम लोग का फ़ोन। ये कुछ स्टिकर है जिसमें आपका IMEI नंबर है और वीवो का नाम इसमें लिखा हुआ है। देखिए, इसका चार्जर वाइट रंग का है। ये आपको आउटपुट 5.0 वोल्ट 2.0 एम्पियर पे देता है। ये फास्ट चार्जर नहीं है, फिर भी इससे आपको फास्ट चार्ज होगा। अब आप इसी मोबाइल से इसी चार्जर से आप चार्ज कीजिएगा। देखिए, ये है आपका वीवो का डाटा केबल, जिसमें माइक्रो टाइप सी नहीं मिलता है। बाकी दोस्तों, ईयरफोन तो नहीं दिया है इस बॉक्स में। तो चलिए अपने मोबाइल की तरफ चलते हैं। चलिए मैं आपको मोबाइल की कुछ डिटेल्स बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, आपको ऊपर ब्लू और नीचे में बैगनी कलर, इसको नोविला पर्पल के नाम से जाना जाता है। इसमें आपको डबल कैमरा मिल जाता है और फ्लैश है। यहाँ एक फिंगरप्रिंट है जो वर्ग की आकार में है। इधर आपको वॉल्यूम 1 और डाउन का बटन और पावर बटन मिल जाता है। आपको 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। दोस्तों, ऊपर की तरफ आपको एकदम फिनिशिंग कुछ नहीं दिया हुआ है। इधर आपको सिम इजेक्टर टूल है। तो दोस्तों, मैं देखता हूँ इसमें हाइब्रिड स्लॉट है या डबल सिम या मेमोरी लगता है। देखिए दोस्तों, इसमें डबल सिम और मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हैं। इधर दोस्तों आपको एयरफोन जैक और माइक मिल जाता है और स्पीकर। चलिए दोस्तों, मैं इसको अभी बूट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, मैं कुछ भूल गया हूँ। दोस्तों, इसमें आपको 4030 mAh की बैटरी मिलती है और इसका स्क्रीन 6.22 की फुल HD स्क्रीन है। दोस्तों, तो दोस्तों मैं इसको पहले बूट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, मैंने मोबाइल को बूट कर लिया है। तो दोस्तों, मैं आपको देखिए, इसमें आपको जैसे रेडमी में आप फंक्शन रहता है वैसा ही फंक्शन है। इसमें ऊपर से नहीं, नीचे से स्लाइड होता है। दोस्तों, यहाँ से देखिए ब्राइटनेस कम बेस कर सकते हैं। चलिए मैं आपको सेटिंग में जाकर अबाउट फ़ोन में कुछ इसके बेसिक डिटेल्स बता देता हूँ। मोर सेटिंग में जाइएगा आप दोस्तों, फिर अबाउट फ़ोन में जाइएगा। जैसे इसका नाम तो है वीवो 1815। इसका IMEI नंबर है। ओरियो वर्जन 8.10, जो अभी लेटेस्ट वर्जन तो नहीं है। दोस्तों, इसमें प्रोसेसर आपको 2.0 गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर मिलता है। इसमें 4 GB की रैम और 32 GB इंटरनल मैंने मंगवाया था, वही है। तो बस दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, मैं आपसे विदा लेता हूँ। मैं अब अगले वीडियो में आपको कोई अब नया फ़ोन अनबॉक्सिंग दूंगा। तो थैंक्स दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।